क्या अपने फिंगर्स क्रैक करने से आपके हाथ के जॉइंट्स में आर्थराइटिस हो सकता है? नहीं, दिस इज अ मिथ। ये मिथ बनाया गया था जिससे कि ये कई लोगों में ये जो अनोइंग हैबिट होती है फिंगर्स को कॉन्स्टेंटली क्रैक करने की, ये उनसे डिस्करेज हो जाए। ये इसलिए होता है क्योंकि आपके हाथ के जॉइंट्स में छोटे छोटे गैस बबल्स अक्यूमुलेट करते हैं और जब हम उन्हें क्रैक करते हैं तो ये बबल्स बर्स्ट करते हैं और यही हमें सुनाई पड़ता है। इन अनदर 15-20 मिनट्स ये गैस बबल्स वापस रिफॉर्म करते हैं और इसीलिए हम इन्हें वापस क्रैक कर पाते हैं। सिंस इसका आज तक कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं मिला आर्थराइटिस से, यू कैन गो ऑन क्रैकिंग योर फिंगर्स।